answer. So if I am interested to see out of the diseased how many of them are exposed, then I have to do the column percentage. If I want to see out of exposed how many of them are diseased, then I have to go for the row percentage. Am I clear? You think about twice again. So it can be either column wise, you see on the B, or it may be on the row wise as in shown in the figure A. If in the figure A, I will do the row percentage when I am interested to see out of exposed, A plus B is the total exposed population. Out of exposed, how many of them they became diseased, then I will go for the row percentage. But if my objective is to ascertain out of the diseased people who are diseased, A plus C, how many of them are exposed, then I have to go for the column percentage. Is this clear? So this is the basic understanding of carrying out the analysis in the cross-sectional study. So both approach is correct. You will see later on approach A, it is basically a cohort study approach, and approach B is basically the case control study approach. We will discuss later on. So in case cross-sectional study, we calculate the prevalence. How can we calculate the prevalence? We have discussed in the morning, total number of current cases, that is comprising of both old cases as well as the new cases, divided by total number of population studied multiplied by 100. Then it is percentage. If multiplied by 1000, then prevalence per 1000 population as well. So whatever you wish, you can report like this thing. And then you have to make one cross table like this thing. You see hypertensive and normotensive. And I have done the column percentage because I was interested to see out of hypertensive, how many of them they were exposed to alcohol intake. So that was my intention. And I have found that 70.3% of the diseased, they were alcoholic, vis-a-vis 21.5% of the non-diseased, they were alcoholic. Then I wanted to see whether this difference is by chance or statistically significant. Since we are dealing with the qualitative data, counted data, we calculated the uncorrected Pearson's chi-square statistics. And we saw that the p-value is less than 0.05. Then we commented on that, yes, alcohol intake has a positive role in causing hypertension among the study population. Am I correct? Is this okay? So this is the basic output of a cross-sectional study. So whatever you wish, you can do as a column wise or you can do as a row wise. And the second one, you have to calculate the uncorrected or Pearson's or whatever may be the situation of chi-square, and you have to see the p-value as well. This is how we do the cross-sectional study. Cross-sectional study, what are the advantages? Very cheap and quick studies. Data available, current records or statistics. It can measure the prevalence. The problem is this, it only studies only with the survivors. Those who have died early, we can't take them most of the situations. And the problem is this one. What is that? Temporal weakness. Say for example, I'm telling you in the class, I've measured all of your blood pressure today, and I've measured all of your anxiety status today by using a one scale. Now I'm telling you, you see, say for example, I've seen her records, she's hypertensive and she's also having anxiety. Now I'm telling her, dekho, tumhara anxiety hai, isiliye tumka hypertension bhi hai. Now she is telling me, sir, do you know the story? Now, kya story? Now she is telling, sir, previously I was all right, but 5 months back, I saw my blood pressure is there, hypertension. And then I became anxious. So what you are telling, anxiety is the cause of hypertension in my case? No, you are wrong. Actually, hypertension is the cause of anxiety in my case. But I am measuring your anxiety, your hypertension on 3rd January 2023. How can we say
measuring your anxiety, your hypertension on 3rd January. आ रही है? तो इसको एक्सेप्ट करना चाहिए, रिजेक्ट करना चाहिए? तो आप मुझे बताओ, सॉफ्टवेयर कौन सा नया आप काम कर रहा है? ये तो वहां से भी कर सकते हैं, कर दिया ना रिजेक्ट। ये पूछा इससे कि तुमने टी टेस्ट का फॉर्मूला लगाया था कि नहीं, सॉफ्टवेयर में किया था? कुछ नहीं किया, समरी स्टैटिस्टिक्स हाथ से कर सकते हैं, isn't it? Then what we have concluded? ये वैल्यू जो मैंने ली है वो रीजन से उस रीजन में चली गई जिसमें हमें रिजेक्ट करना था, मैंने ये एक्सेप्टेबल वैल्यूज में नहीं आ रही है। इज दैट क्लियर? इसमें कहीं किसी को डाउट है तो बताओ। ये कर सकते हैं ना, सब कोई हाथ से कर सकता है, इसमें तो कुछ ज्यादा है नहीं। लेकिन इसमें की परेशानी क्या है, मीन मैं गेस कर सकता हूँ, एचडी गेस कर सकता हूँ क्या? तो हमें एचडी गेस करेंगे कहाँ से? दैट इज नॉट ऑलवेज फिजिबल। तो अगर एचडी नहीं पता हो तो दैट इज द अल्टरनेटिव कंक्लूजन कि हमने जो रिजेक्शन रीजन डिफाइन किया था, आवर वैल्यूज लाइज विद इन दैट वन, नॉट इन द एक्सेप्टेंस रीजन। अगर ये वैल्यू 1.94 रहती तो, अगर ये 1.94 रहता तो माइनस में रहता तो एक्सेप्ट, लेकिन जस्ट 0 point something के वजह से ये रिजेक्ट। हाउ मच सेंसिटिव दैट वन, इजंट इट? तो हमने रिजेक्ट कर दिया। और क्या बोला, जो मुझे वेट मिला है बच्चों का 2.8, ठीक है, वो बहुत डिफरेंट है देन दैट ऑफ 3 kgs ऑफ बेबी। कितना का डिफरेंस है 2.8 और 3 के बीच में? 200 ग्राम का। 200 ग्राम के बच्चे को बोल रहे हैं कि नहीं ये नॉर्मल हम नहीं बोलेंगे, इजंट इट? कितना झमेला हुआ ना इसके वजह से, ठीक है। यहां पे एक बीमारी क्या थी, मुझे एचडी पता होना चाहिए, लेकिन हमें पॉपुलेशन में एचडी पता नहीं होती, ठीक है। अरे कौन दिमाग में सोच रहा है ये नहीं पता है, हमें पॉपुलेशन का पता होगा, ठीक है। तो यहां से कहानी दूसरी चालू हो गई। अगर ये ऐसी सिचुएशन हो जहां पे पॉपुलेशन एचडी आपको पता नहीं है, देन व्हाट यू विल डू, ठीक है, देन द अल्टरनेटिव ऑफ द जेड टेस्ट इज द टी टेस्ट। जस्ट ट्रांसफॉर्म हो गया फॉर्मूला, यही आप पॉपुलेशन के जगह पे सैंपल वाली वैल्यू यूज करेंगे, ठीक है, जो सैंपल लिया था जिसका मीन निकाला था ना उसी का। देर इज ए डर्टी वर्ड हियर, व्हाट इज कॉल्ड, इन माइनस वन। डिग्रीज ऑफ फ्रीडम किसने किसने सुना है? डिग्री ऑफ फ्रीडम कोई बताएगा क्या होता है? ओके, कितनों को समझ में आया ये डेफिनेशन? समझ में आए? एक एग्जांपल दे सकते हो? समझ में आया जो उस वैल्यू, सच मानो अपने दिल से पूछो, कभी नहीं समझ में आता। यही सच है। कितने लोग हैं जो कॉन्फिडेंट है, जिसने बोला वो भी कॉन्फिडेंट नहीं है, जिसने है ना, है क्या किसी को समझ में आया? एक तरफ बोल रहा है फ्रीडम, हमारे मन में क्या है, आजादी, ठीक है। अब बोलने की आजादी दे दी तो इतना केओस हुआ था, धर्म की आजादी दे दी तो एक और केओस होता। आजादी अच्छी चीज है, इजंट इट? इवन बींग इंडिपेंडेंट वी आर डिपेंडेंट, ओके। हम बेसिकली इंडिपेंडेंट में ध्यान देते नहीं, हमारा इंटरेस्ट होता है डिपेंडेंट पे, ठीक है। तो डिपेंडेंट कैसे, तो मैं इसको बहुत स्कूल वाले मैथमेटिक्स मुझे ज्यादा पसंद है क्योंकि मैंने उसी को अच्छे से पढ़ा था, बाकी तो मुझे आज तक समझ में नहीं आया। सम ऑफ 3 नंबर्स, ठीक है, इज इक्वल टू 8, और से अच्छे के लिए इसको 10 कर दो। 3 संख्याओं का जोड़ 10 है, ठीक है, कितनी संख्याएं अननोन है, कितनी संख्याएं अननोन है? 3, ओके, जस्ट स्टार्टेड विद दैट 3 अननोन है। मैंने पहले बोला, मैं कुछ नहीं बोलता, आप खड़े हो, कोई एक वैल्यू गेस करो, एनी 3 नंबर्स, कोई 3, आप खड़े हो जाओ। देखो आप दोनों ने एक दूसरे से डिस्कस नहीं किया, व्हाट शुड बी द 3 वैल्यू, 3rd वैल्यू, आप गेस करो। मैंने तो आपको बोला गेस करने के लिए, कैन ही गेस? ही कांट, इजंट इट? बैठ जाओ। इसी को डिग्रीज ऑफ फ्रीडम बोलते हैं। किसको नहीं समझ में आया? आजादी खुद की वैल्यू चुनने की ही बोलते हैं, इसको डिग्रीज ऑफ फ्रीडम। लास्ट वाली वैल्यू डिपेंडेंट है, वो जो वैल्यू चूज करेगा वो डिपेंड करेगा आपकी पहले कौन सी वैल्यू ले गई थी। इज दैट क्लियर? अगर 10 संख्याओं का मीन मैंने दिया, टोटल लिख दिया, तो अननोन कितनी रही? 9, 10वां तो उसके ऊपर डिपेंडेंट करेगा ना। अगर ये -10 बोल देते तो लास्ट वाली वैल्यू में 0 लिखता, ये कहां से आया? अगर मान लो आप -10 ले लो, दूसरे ने बोल दिया 5, तो कितना बचेगा? -5, तो लास्ट वाली वैल्यू क्या होगी? तो लास्ट वाली वैल्यू अपने मन से आ रही है क्या? ये आपने कितनी वैल्यू आजादी से ली? 2, दैट इज कॉल्ड डिग्रीज ऑफ फ्रीडम। इन आउट ऑफ द n सैंपल्स, इफ यू हैव द समरी, हाउ मेनी सैंपल्स आर रनिंग इंडिपेंडेंटली?
दैट इज ओनली एन माइनस वन. तो इसमें हमने क्या गड़बड़ी की, ध्यान से देखो, इस मीन को कैलकुलेट करने के लिए मैंने एक एक एन तो यूज कर लिया, जो लास्ट वैल्यू होगी वो एन के ऊपर डिपेंड करेगी कि नहीं, इसीलिए डिग्रीज ऑफ फ्रीडम हमेशा कितने में रहता है. इज दैट क्लियर? दो साइड के लोग बैठे हुए हैं, ठीक है, और मैंने दोनों साइड का डेटा ले लिया, समझो इधर 10 लोग हैं, इधर 20 10 लोग और हैं, डिग्रीज ऑफ फ्रीडम कितना होगा? 18. कैसे? इधर से एक टोटल करके कम कर दिया, उधर से एक टोटल करके कम कर दिया, ये समझ में आ गया? कुछ वेरिएबल, क्या गंदा गंदा टर्मोलॉजी याद करके रखा है. डिग्री ऑफ फ्रीडम मैंने आजादी, मुझे आजादी होनी चाहिए, अब किसी को याद करने की जरूरत है? ये टर्म्स बहुत आसान है, इसको हम लोग याद करते हैं, यही डेफिनेशन है, मीन्स नंबर ऑफ वेरिएबल्स, आप इसको वेरिएबल बोलो चाहे ऑब्जर्वेशन बोलो, हु आर इंडिपेंडेंट इज कॉल्ड एज इट्स डिग्रीज ऑफ फ्रीडम. ठीक है, सेम चीज आप 2x2 टेबल में भी करते हो, रो और टोटल कर देते हो, एक ही एक एक बचा ना, इसी को रो माइनस वन कॉलम माइनस वन बोलते हैं. अब इतना अच्छे से याद कराया जाता है, बस भगवान ना करे ये फॉर्मूला फिर मुझे मिले, ऐसा नहीं है, सॉफ्टवेयर भी वही करता है जो हम समझ के बैठे हुए हैं, उसको भी किसी ने डेफिनेशन नहीं बताया है. ओके, तो हमारी टी कितनी होगी, अगर मैं उसी डेटा को ले रहा हूं, 100 लोग थे तो एन माइनस वन कितना होगा? 99. ओके, चलो, तो अब हम सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर का डेटा था ना, हम उसी पे चालू करते हैं. तो एक आदमी ने एक पॉपुलेशन से सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर ले लिया, ठीक है, और उसको उसने क्या गेस किया, एवरेज सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर कितना है? ये बेचारा हाइपरटेंसिव है कि नहीं है? ओके, कितने लोग किडनी से, हाथ उठाओ, कितने लोग बोल रहे हैं ये इसको सिस्टोलिक अगर केवल हो तो उसका इसका नाम क्या है, केवल हाइपरटेंसिव. 168 को क्या बोलते हैं, देयर इज अ टर्म, मैंने डायस्टोलिक नहीं बोला अभी तक, नहीं बोला ना, सिस्टोलिक अगर केवल 168 हो तो इसको क्या बोलते हैं, अगर हाई हो तो देयर इज अ टर्म दैट इज कॉल्ड आइसोलेटेड सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर. एम आई करेक्ट? अरे तो बोला करो, क्लिनिशियन बेचारे दूसरों को नहीं सिखाना चाहते ये लोग, ये बड़े डेंजरस हैं, मैं ही पैरासीटामल लिखूंगा और किसी को नहीं लिखने दूंगा, है ठीक है. देयर इज अ वर्ड, अगर आपका केवल सिस्टोलिक हाई की तरफ है, डायस्टोलिक नॉर्मल है, देयर इज अ सिचुएशन व्हिच इज नोन एज आइसोलेटेड सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर, और केवल डायस्टोलिक हाई हो तो उसको बोलेंगे आइसोलेटेड डायस्टोलिक. ठीक है, तो हाइपरटेंशन दोनों को ऊपर कर देता है, ऐसा होता नहीं हमेशा, ठीक है, इवन मेडिकेशन का ट्रीटमेंट अलग भी होगा, शायद ये लोग बताएंगे बाद में ओवर द लंच कि ऐसा लोग होता है क्या. तो एक आदमी ने क्या किया, 15 लोगों के बीपी ले ली, ठीक है, और उसका मीन कितना आया, 1. अब मेरा एक क्वेश्चन है, जब 3 kg का बच्चा था, 200 ग्राम कम हुआ था, हमने क्या बोला था, ज्यादा डिफरेंस था कम डिफरेंस था, कम डिफरेंस कहां था, बहुत डिफरेंस हो गया ना, रिजेक्ट कर दिया आपने, ठीक है, और यहां पे कितने का गैप है, 4 का. अब ये डिफरेंस ज्यादा होगा कम होगा, ज्यादा होना चाहिए ना, उस 200 ग्राम में कहां ये 4 यूनिट, ठीक है, कहानी यहीं से बिगड़ गई. पॉपुलेशन की वैल्यू कितनी है, 168, आदमी क्या बोल रहा है, नहीं उससे बड़ा भी हो सकता है छोटा भी हो सकता है, वो तो नहीं होने वाला, क्लियर. तो हमने फिर से वही स्कूल वाला मैथमेटिक्स चालू किया. अच्छा, डिग्रीज ऑफ फ्रीडम कितना होगा यहाँ पे, 15 लोगों का डेटा, नहीं 25 लोगों का डेटा था, 25 लोगों का है, एस मेरा सैंपल मीन है 172 और एसडी है 50, कितना 24. इज दैट क्लियर? आप किसी को डिग्रीज ऑफ फ्रीडम पे तो कन्फ्यूजन नहीं है, नहीं, चलो याद रहेगा, आई होप सो. ठीक है, मैंने फिर वही काम किया, बड़ा सा चार्ट बना दिया, कितना करें इसका 1.96, फिर मैंने वही काम, वो गंदा वाला जो मैथमेटिक्स था वही मैंने किया. ठीक है, उसको करने के बाद मेरा वैल्यू आ रहा है, टी की वैल्यू कहाँ गई, नहीं, टी पे जब आप 24 डिग्रीज ऑफ फ्रीडम पे अगर कैलकुलेटेड वैल्यू अल्फा बाई 2 लोगे तो ये वैल्यू आती है. ठीक है, देन व्हाट यू शुड गेस, टी की वैल्यू अगर इस रेंज में आई, -2.06 से 2.06 में आई, तो क्या करोगे आप लोग, एक्सेप्ट कर लेंगे, नहीं तो मैंने टी की वैल्यू कितनी आई है, अब उसको एक्सेप्ट करना चाहिए रिजेक्ट करना चाहिए, कर लिया ना एक्सेप्ट, यही तो गड़बड़ी हो गई. क्या गड़बड़ी हो गई, वो 200 ग्राम का था तो उसको आपने तो रिजेक्ट कर दिया, ये 4 यूनिट है, बोरक नहीं मेरे लिए फैमिलियर है भाई, नहीं हमारे मन में एक चीज नहीं आ रहा है कि स्टेटिस्टिक्स कभी एक यूनिफॉर्म लॉ नहीं हो सकता, दैट इज कीप ऑन चेंजिंग विद द डेटा, इट्स स्ट्रक्चर, इट्स ऑर्गेनाइजेशन, इजंट इट. जब हमने 3 kg लिया था, 2.8 को हम दूर बता रहे थे, जब मैंने 168 लिया, 172 को हम लोग नॉर्मल बोल रहे हैं, इजंट इट. देयरफॉर देयर मस्ट नॉट बी एनी यूनिफॉर्म लॉ, दैट शुड बी कीप ऑन अपडेटिंग. टूल्स बदला, थ्योरम्स बदल गए, बट कंपोजिशन अब क्या हो गया ये, अब यहाँ स्टेटमेंट क्या है, देखो हमने यही नहीं लिखा कि हमने एक्सेप्ट कर लिया, क्या लिखा, हमारे पास सफिशियंट एविडेंस नहीं है कि इस बाबा जी के गेस को हम रिजेक्ट करें,
ये गेस ही है ना, और आपका एक्सेप्ट हो गया तो गेस को क्या हम कंफर्म बोल देंगे ये अंतर्यामी बाबा हैं, ये ऐसा थोड़ी बोल सकते हैं किसी को है? रामदेव बाबा एक्सरसाइज ही बता सकते हैं, सारी बीमारी का इलाज थोड़ी कर देंगे, है कि नहीं? इसीलिए आईसीएमआर वाले पीछे पड़ गए थे ना, हम सारी इलाज कर देंगे, अरे ऐसे कैसे होता है, ठीक है? दिस इज हाउ द थिंग्स इज गोइंग ऑन, ठीक है? इज दैट क्लियर? तो स्टेटिस्टिक्स बहुत सोफिस्टिकेटेड है अबाउट दिस प्रिंसिपल, इफ यू आर लैकिंग विद द एविडेंस देन द डायरेक्शन कैन डिस्ट्रॉय यू ऑल्सो, ओके?